दोस्तों ये बच्ची अपने खिलौनों के साथ खेल रही होती है, जबकि एक गाड़ी वाला अपनी गाड़ी पीछे करता है और उसे मालूम नहीं होता कि लड़की वहाँ पे मौजूद है। एक कुत्ता उसे देखता है और भागता हुआ आता है और लड़की का खिलौना वहाँ से ले जाता है। इस तरह लड़की वो अपनी जगह से उठ जाती है और गाड़ी वहाँ से गुजरती है और लड़की की जान बच जाती है। लड़की सारा माजरा देखती है और फिर कुत्ते के पास आती है और उस पर हाथ फेरने लगती है और उसको शाबाश देने लगती है।